Hey ladies, welcome back to my channel. So off late, have you been trying to find out a good eyeshadow palette for yourself? So let me try to help you out. So I have an eyeshadow palette for you that will solve five purposes at the same time. So I'm talking about this Wet n Wild eyeshadow palette. So my shade is Rose in the Air or Rose in the Air. Basically you get seven shades in this palette, so you have a lot of option. आप कुछ भी choose कर सकते हो. The actual price of this product is ₹599 for 10 grams of product, and unfortunately I had to take this on the same price because I was quite crazy about this palette. और ये मैंने खरीदा था नायका से, but now if you look अभी भी शायद नायका पे कोई offer नहीं है I think, but I think Amazon पे बहुत ही अच्छा offer है. I was looking for it a few days back और वो ₹249 में मिल रहा था. So moving forward, the shelf life of this product is 3 years from the date of manufacture, so I think ये इतना sufficient है. Okay, so talking about the packaging, it comes in a plastic packaging as we can see, and it is rectangular in shape, but this plastic is quite of a decent quality, that's okay. So at the back of it you can see यहाँ पे picture बना हुआ है. So basically this can help the beginners कि हमें कौन सा shade we can apply at which place. Okay, so talking about the texture of this product, let me tell you, this product is very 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 pigmented, जिसको कहते हैं extremely pigmented, except in one or two colors like ये वाला. Okay, so this color, this magenta one, it is not very much pigmented, and even ये जो हल्का mauve type का color है, this is not very much pigmented. इसके अलावा सारे colors they are very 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 pigmented, and at the same time ये थोड़े से powdery भी हैं, तो fallout होता है. So you can always keep a cotton or a brush to just remove the fallout, and at the same time ये जो product है ये काफी blendable भी है, तो आराम से blend हो जाता है हमारे face पर. So these are the swatches of this palette, and you can see that it is highly pigmented. You can create a lot of look from one palette. It is actually a very very versatile palette. बहुत ही handy भी है, तो कहीं भी जाना है तो आप आराम से लेकर के जा सकते हैं. So girls, आज का जो video है इसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि किस तरह से एक single palette से हम multi uses कर सकते हैं, ताकि अगर in case we have to travel somewhere या किसी marriage party में जाना है, we don't need to carry a lot of products along with us. हम इस एक palette की सहायता से किस तरह से 5 चीजें कर सकते हैं आराम से, वो मैं आपको बताऊंगी. ये जो मेरा look है ये मैंने इसी palette से achieve किया है, किस तरीके से आपको आगे video में पता चलेगा. So let's start the video. मैंने अपना बेस मेकअप कर लिया है, फाउंडेशन लगा लिया है, कंसीलर लगा लिया है और हल्की सी लिपस्टिक लगा ली है. इसके बाद मैं एक आईब्रो ब्रश से अपने आईब्रोज को सेट कर लूँगी. द फर्स्ट यूज़ ऑफ दिस पैलेट, मैं एक ब्रश, एंगुलर ब्रश के सहायता से सबसे पहले इस वाले शेड से, जो कि ब्राउन शेड है, इस शेड से अपने आईब्रोज को ड्रॉ करूँगी. यू कैन सी बहुत ही नेचुरली हो जाएगा. सो माई आईब्रोज आर डन. आफ्टर दिस द सेकेंड यूज, मैं इन तीनों शेड के हेल्प से अपने आई शेडो बनाऊंगी. सबसे पहले मैं बेस शेड से बेस बनाऊंगी. यू कैन सी आराम से ब्लेंड हो रहा है. इसके बाद ये जो रस्ट कलर है, रस्ट ऑरेंज, इस कलर से मैं सिर्फ आईलिड ड्रॉ करूंगी और इसको अच्छे से ब्लेंड करूंगी. जो भी एक्स्ट्रा फॉल आउट है उसको कॉटन से वाइप करूंगी. आफ्टर दिस ये जो शिमरी शेड है इसको मैं इनर कॉर्नर ऑफ द आईज पर अप्लाई करूंगी और बिल्कुल हल्का सा ब्लेंड करूंगी. बहुत ज़्यादा इसको ब्लेंड नहीं करना है. ऑलराइट, इट इज़ डन. देन इस रस्ट वाले कलर को मैं लोअर ऑफ द आईज पर भी काजल के नीचे लगाऊंगी. फाइनली आई शेडो हो गया. इसके बाद मैं आईलाइनर लगाऊंगी, देन काजल,
और इसके बाद ये मस्कारा अप्लाई करके अपनी आई शेडो सॉरी आई लुक को कंप्लीट करूँगी। आई लुक को कंप्लीट करने के बाद मैं कॉम्पैक्ट से अपने फेस पर अप्लाई कर लूँगी। थर्ड यूज़ जो है इस पैलेट का है वो है आप इस कलर से जो कि हल्का ब्राउन है, इससे आप कॉन्टोर कर सकते हैं। तो अपने चीक पर इसको कॉन्टोर कर सकते हैं, इसको आपको रियली वेल ब्लेंड करना पड़ता है। देन अपने जॉ लाइन पर भी आप कर सकते हैं, यहाँ पर आप अपने फोरहेड पे भी कर सकते हैं, क्लिप शायद मुझसे डिलीट हो गया है। फाइनली आप अपने नोज़ को भी कॉन्टोर कर सकते हैं। यू हैव टू ब्लेंड इट रियली वेल। सो यहाँ पे मेरा कॉन्टोरिंग इज़ डन। नाउ वी कम टू द फोर्थ यूज़ ऑफ दिस। इस शेड से मैं ब्लश करूँगी, ब्लश लगाऊँगी। थोड़ा सा हमें इस कलर पे वर्क करना पड़ता है, एज टोल्ड कि थोड़ा कम पिगमेंटेड है तो इसको इस पर थोड़ा वर्क करना पड़ेगा, बट देन जो कलर आता है वो बहुत ही ब्यूटिफुल आता है। फाइनली द फिफ्थ यूज़ इस अगेन जो ये जो शिमरी शेड है इसे हम यूज़ करेंगे फॉर हाइलाइटिंग। तो जितने भी एरियाज जहाँ हमें हाईलाइट करना है उन सारे एरियाज़ पर इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे। यू कैन सी इट इज़ गिविंग अ वेरी गुड शाइन। इनर कॉर्नर ऑफ द आईज, देन आईब्रोज के नीचे एंड देन फाइनली वी विल अप्लाई इट ऑन द नोज ऑल्सो, और इसको अच्छे से ब्लेंड भी करते जाएंगे। देन विल अप्लाई लिप बाम और लिपस्टिक लगा के अपने लुक को कंप्लीट करते हैं। तो ये था मेरा वीडियो इस पैलेट पर। रियली होप आपको मेरा ये लुक इस पैलेट से क्रिएट किया हुआ पसंद आया। अगर आपको अच्छा लगा है प्लीज़ गिव इट अ लाइक एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। सी यू नेक्स्ट टाइम, टेक केयर।